मोटाई तकरीबन 2200 मीटर है। हर साल यहाँ 2 इंच तक बर्फ़ की और तह जम जाती है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि 2 इंच का फिगर तो बहुत कम है, क्योंकि पिछले हज़ारों सालों से यहाँ मुसलसल बर्फ़ पड़ रही है और किसी भी सूरत पिघली नहीं है। इसलिए ये आइस शीट कई मीटर्स तक बर्फ़ की तह बन चुकी है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अंटार्कटिका के मोस्ट इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में, जो इसे दूसरे कॉन्टिनेंट से बहुत यूनिक बनाते हैं। नंबर 9, अंटार्कटिका पर कोई भी मुकामी